नमस्कार सहेलियों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल हेल्पिंग सहेली में। आज हम एक ऐसे तेल के बारे में बताएंगे जो सर्दी के दिनों में बच्चों को सर्दी खांसी से बचाने के लिए रामबाण नुस्खा है। हर किसी के घर में कभी ना कभी इसे यूज़ किया ही जाता है। इसके लिए हमने 6-7 लहसुन की कली ली है। इसे अच्छे से कूट लेंगे। लहसुन को इसलिए कूटेंगे क्योंकि इसमें जितनी भी केमिकल कंपाउंड होती है वो तेल में अच्छे से मिल जाए। एक पैन को गरम करेंगे और उसमें फिर तेल डालेंगे। ये हमारा तेल गरम हो चुका है। अब इसमें हम 1/2 टेबल स्पून ये मेथी के दाने डालेंगे। मेथी की तासीर गरम होती है इसलिए मेथी भी डालेंगे। अब इसमें 1/2 टेबल स्पून ये अजवाइन डालेंगे और इसे धीरे धीरे हम पकने देंगे। अब इसमें हम ये कुटी हुई लहसुन की कलियां डालेंगे और इसे लो फ्लेम पे धीरे धीरे पकने देंगे। अब ये लहसुन पक चुके हैं और अजवाइन और मेथी भी पक गए हैं। अब गैस ऑफ करेंगे। ये हमारा तेल पककर तैयार हो चुका है। अब इसे हम ठंडा करेंगे। अब इसी तेल से हम अपने बच्चे की फुल बॉडी मसाज करेंगे। अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ एक लाइक एंड सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबाएं ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। थैंक यू।